भाई साहब ये मोबाइल कंपनी जाने कितने सालों से गेमिंग पे फोकस करती आ रही है और रियलिटी में गेमिंग में रोला है इसका। रोला जमाना है लोंडो में रोला। कंपनी का नाम है iQOO और iQOO 13 के स्पेक्स सब सामने आए हैं, जिसमें 2K एमोलेड डिस्प्ले होगी 144 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट के साथ। स्नैपड्रैगन 8 Gen 4 का प्रोसेसर होगा तो गेमिंग में तो बवाल मचा देगा। LPDDR5X की रैम और UFS 4.0 की स्टोरेज होगी। 50 मेगापिक्सल सोनी का कैमरा प्लस 50 मेगापिक्सल सैमसंग का टेलीफोटो लेंस भी होगा। 6100 mAh की बैटरी होगी 120 वॉट की चार्जिंग के साथ। और बाकी के स्पेक्स मैं पहले ही वीडियोस में बता चुका था, तो वीडियो को लाइक जरूर करके जाना।